हेलो दोस्तों, साउंड एंड टेक की और एक नई वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और हम आप लोगों के लिए लौट के आए हैं और एक नया चीज़ लेके। और नया चीज़ तो अभी फ़िलहाल मार्केट में नहीं है, क्योंकि बहुत दिन पहले से ये चीज़ मार्केट में हलचल मचा रहा है। तो क्या है वो? तो भाई ये बॉस, आप सोच रहे हैं शायद DD3 होगा। अरे नहीं यार, ये देखो, ये है आप लोगों के लिए बॉस की तरफ से DD8, जो कि आप लोगों के लिए एक्सक्लूसिवली अनबॉक्स करेंगे, रिव्यू करेंगे, साउंड टेस्ट दिखाएंगे और सेटिंग्स, टैप टेम्पो के बारे में भी पूरा डिटेल्स देंगे। तो जुड़े रहिए, देखते रहिए आखिर तक साउंड एंड टेक को। भाई ये है बॉस का DD8 का पैकेज। तो चलिए एक्सक्लूसिवली इसको अनबॉक्स करके देख लेते हैं। तो भाई पहले एक बार पीछे की तरफ देख लेते हैं। ये आता है रोलैंड की तरफ से, जो कि अभी मेड इन मलेशिया आ रहा है। तो अभी इसको खोल के निकल लेते हैं और देखिए अंदर इसका पैकेजिंग कैसे दिया गया है। अंदर इसको पॉलीथीन पैकेज के साथ अवेलेबल किया जाता है और अंदर जो कुछ डॉक्यूमेंटेशंस रहते हैं, ये अभी बॉस की तरफ से आपको प्रोवाइड किया जा रहा है एक QR कोड, जहां से आप अपना प्रोडक्ट को रजिस्टर करवा सकते हैं। और DD8 के बारे में और ज़्यादा जानकारी के लिए आप ये वाला जो इंस्ट्रक्शन है इसको पढ़ के फिर अपना DD8 इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फिर DD8 को देख लेते हैं, इनको हटा के। ये होते हैं DD8। तो भाई ये आ गया आप लोगों के सामने DD8। तो DD8 को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे आपको क्या क्या मिलता है देखिए। दोनों आउटपुट दिया गया है, दोनों इनपुट दिया गया है। और जो इनपुट A है वो होते हैं मोनो के लिए। अगर आप स्टीरियो में चलाना चाहते हैं A-B करके तो 2 आउटपुट ले सकते हैं। उसके लिए यहाँ पे आपको जो 6.5 mm का आउटपुट दिया जाता है और यहाँ पे आपको 3 इनपुट मिलता है। एक्चुअली ये 3 नहीं होता, 2 इनपुट होते हैं। और एक जो दिया जाता है ये टेम्पो और एक्सटर्नल पैडल यूज़ करने के लिए होते हैं। ये है DD8 का जो फ्रंट व्यू है वो। यहाँ पे आपको क्या क्या देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे आपको वॉल्यूम नॉब में मिलता है एको लेवल, फीडबैक और फिर जो टाइम है ये एक्चुअली डिले टाइम होते हैं। और यहाँ पे देखिए स्टॉप लूप में प्रेस ट्वाइस है ये पेडल, और सेट टेम्पो करने के लिए आपको होल्ड करके रखना पड़ता है, फिर आप टेम्पो सेट कर पाओगे। कैसे होते हैं ये सब ये भी करके दिखा देता हूँ। और यहाँ पे आपको कितना मोड मिलता है देखिए, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 मोड में ये ऑपरेट हो सकता है। और जहाँ पे आपको रैप मोड, सिम, रिवर्स, वार्म, टेप, स्टैंडर्ड, एनालॉग, हर तरीके का डिले प्रोवाइड किया जाता है। तो फिर अगर इसका बैक व्यू हम देख लें तो यहाँ पे आप देखेंगे रोलैंड कॉर्पोरेशन की तरफ से आते हैं और मेड इन मलेशिया है ये वाला DD8। तो यहाँ पे एक नया मामला दिया गया है। अगर आप एक्सटर्नली यूज़ कर रहे हो कोई पावर एडाप्टर तो उसके लिए यहाँ पे ऑन और ऑफ के लिए भी आपको स्विच सिस्टम दिया जाता है, ठीक है। तो अभी है टेस्टिंग के बारी। टेस्टिंग के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे इनपुट में डाल देंगे एक इनपुट का जैक, और आउटपुट के लिए हम यहाँ यूज़ कर लेंगे एक माइक, कोई सा भी माइक हो। देखिए ऑन कैसे होता है, यहाँ पे जो इनपुट है, इनपुट में जब भी आप बूस्टिंग डाल दोगे तो ये आपसे आप ऑन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे पावर आ गया, हम टेस्ट करके देख लिए। अभी चलिए ये जो मोड है ये हम वार्म डिले में टेस्ट कर रहे थे पहले, तो वहाँ पे एडजस्ट किया हुआ है। कैसा इसका क्वालिटी है एक बार आपको दिखा देता हूँ, देखिए। तो ये जो मोड होते हैं यहाँ पे, मोड एक एक करके टेस्ट करवा देता हूँ। अभी रैप में चले जाते हैं, रैप में टेस्ट कर लेते हैं। इसमें बेसिकली जो होते हैं बहुत लॉन्ग टाइम के लिए डिले यूज़ करने के लिए ये DD8 का इस्तेमाल आप आराम से कर सकते हैं। देखिए अभी हम इसको लूप करेंगे।
तो यहाँ पे अगर आप प्रेस करके रखेंगे तो आपका जो डिले है वो टाइस लूप में चला जाएगा। देखिए ये एक्चुअली सस्टेंशन पेडल जैसा काम करेगा। हेलो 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 ये अगर प्रेस करके रखेंगे यहाँ पे रैप मोड के लिए तो आपको सस्टेंशन पेडल जैसा काम होता हुआ दिखेगा। अभी देखिए ये है मॉड, यहाँ पे स्ट्रीम। हेलो एक्चुअली होते हैं गिटार जो चलाते हैं, गिटार जो बजाते हैं उनके लिए, क्योंकि इसमें बहुत सारा ऑप्शंस और डिले का मूड अवेलेबल होते हैं जो आप अपने डिले के लिए यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि यहाँ पे इतना डिले का टाइप होता है, मूड होता है, जो कि आपका गिटार टोन के ऊपर एक अलग कलर ऐड कर सकते हैं। देखिए अभी आप RV प्लस यानी कि रिवर्ब में चला रहे हैं। देखिए इसमें क्या होता है, इसमें क्या होता है, रिवर्ब के साथ डिले आता है। हेलो अभी देखते हैं रिवर्स मोड में। ये क्या करता है, पूरा जो बात है वो रिवर्स में कर देता है। अभी जाते हैं वार्म मोड के लिए। ये हमारा वार्म डिले। अभी वार्म मोड में आपको थोड़ा सा होल्ड करके टेम्पो और जो लूप सिस्टम है वो दिखा देते हैं। देखिए यहाँ पे होल्ड करके रखे और टेम्पो सेट करने के लिए ये वाला लाइट अभी ग्रीन हो गया। अभी क्या करेंगे, देखिए ये जो डिले का टेम्पो है ये अभी सेट करते हैं। ये जितना फास्ट प्रेस करूंगा उतना फास्ट टेम्पो सेट होगा। देखिए ये फास्ट मैं 4 टाइम प्रेस करता हूँ। ये फास्ट हो गया। स्लोली 2 बार प्रेस करता हूँ। अगर मैं और फास्ट टैप करूं, अभी देखिए इसमें टेप मूड जो है, टेप मूड आपको टेस्ट करके दिखा देता हूँ। यहाँ से देखिए टेप मूड पे सेट किया हुआ है। ये स्टैंडर्ड लॉन्ग डिले के लिए देखिए ये टेम्पो मूड में चला गया। अभी देखिए जो मेरा वॉइस का डिस्टेंस है 2 वर्ड के बीच में मैं कैसे बढ़ाता हूँ। हेलो चेक, और अगर स्लो प्रेस करूं, ये जो 2 वर्ड के बीच में डिस्टेंस है वो आपका टेम्पो के हिसाब से आप जितना फास्ट प्रेस करके इसमें टेम्पो सेट करोगे वो एडजस्ट में आ जाएगा। ये है स्टैंडर्ड मूड। अब इसके बाद आता है एनालॉग। एनालॉग डिले कैसा होता है देख लीजिए। पुराने ज़माने में जैसे डिले का मूड हुआ करता था वैसे ही होता है ये एनालॉग वाला मूड। और ये वाला DD8 अगर आपको चाहिए होता हो तो आप अपने लोकल मार्केट में भी खोज कर सकते हैं। और अगर आप यहाँ से खरीदना चाहते हैं तो आ जाइए, फिर आते हैं मनोहर, तो फिर आपको मिलेगा कुछ स्पेशल डिस्काउंट। तो आज का DD8 वाला वीडियो था यहीं तक। फिर मिलेंगे नए किसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए
जय हिंद, वंदे मातरम।